अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम मोहम्मद रिज़वान आपकी बारगाह में हाज़िर हूँ। मैं अपने चैनल के तमाम नाज़रीन को खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ मेरे सभी अहबाब ठीक होंगे, खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सीने की बीमारियाँ। सीना और फेफड़ों का इलाज हम आपको बता रहे हैं। उससे पहले हमने सर से लेके और दाँत, कान, आँख, नाक और गला, दिल, इन सारी चीज़ों का आपको इलाज बताया। इंशाअल्लाह अब जो है सीने का इलाज चल रहा है, फेफड़े और सीने। दोस्तों, सीने की बीमारियां क्या हैं, खांसी आखिर क्या होती है, सीने की बीमारियों में क्या क्या मामला पेश आता है, खांसी होने की असल वजह क्या है, आज हम आपको बता देते हैं इसकी वजूहात। फेफड़ों में सांस लेने की हवाई नालियाँ अंदरूनी तौर से वरम में मुलव्विस हो जाती हैं और उनमें खराश रहने लगती है, जिसकी वजह से खांसी पैदा हो जाती है, जिसकी दो किस्में हैं, तर और खुश्क। खुश्क खांसी में शदीद खांसी होती है और बलगम का इखराज नहीं होता, जबकि तर खांसी में बलगम खारिज होता है। इसके अलावा सुआल, वबाई सुआल, नज़ली सुआल, सुआल हार और सर्द, ये भी खांसी की ही किस्में हैं। दोस्तों, ये सारी किस्में हमने वजूहात भी आप हज़रात के सामने पेश कर दिए। अब हम आपको बलगमी खांसी का ऐसा नायाब मुजर्रब आज़मूदा फार्मूला बता रहे हैं। इंशाअल्लाह इसको करने के बाद आप बलगमी खांसी से आसानी से निजात पा जाएंगे। दोस्तों, आज बलगमी खांसी को दूर करने वाला मैं वो नायाब फार्मूला बता रहा हूँ जो आपको हकीमों के चक्कर लगाने के बाद भी आसानी से नहीं मिलेगा, क्योंकि मेरी जो वीडियो होती है, जो भी मैं नुस्खे जात डालता हूँ, बिहम्दिही ताला ये फ़र्ज़ी नहीं होती। ये सब ऐसे नुस्खे होते हैं जिनको आप इस्तेमाल करेंगे तो मेरे रब के फजल से आपको फ़ायदा ज़रूर ही मिलेगा। बलगमी खांसी को दूर करने का बहुत नायाब फार्मूला, नुस्खा नोट कर लें। मुदार के फूल 1 तोला, सिया मिर्च 1 तोला, नमक 1 तोला, पिद सफ़ेद 1 तोला। इन सबको बारीक करके आप सफ़ूफ़ तैयार करें और तैयार करने के बाद आप उसकी जो है मतलब गोलियां बना लें। सफ़ूफ़ तैयार करके पानी के हमरा उसकी आप गोलियां बना लीजिए, ठीक है। हाँ, और दिन भर में 3 मरतबा ये गोली 2-3 गोलियां दिन भर में लें आप। 2 गोलियां या 3 गोलियां तीनों टाइम लें, ठीक है। अगर खांसी ज़्यादा है और उम्र भी आपकी जवानी की दहलीज पे है तो आप 3 गोलियां सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं, 3-3 गोलियां। और अगर किसी बच्चे को देनी है तो 2 गोली दीजिए, और उससे छोटे को देनी है तो 1 गोली दीजिए तीनों टाइम, ठीक है। इंशाअल्लाह बलगमी खांसी के लिए इससे अच्छा नुस्खा आपको कहीं नहीं मिल सकता। ये बहुत पावरफुल नुस्खा है दोस्तों। इसे इस्तेमाल करके मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखेंगे आप, और मुझे दुआओं से ज़रूर नवाजेंगे। हो सके तो वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए, और हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इंशाअल्लाह फिर होगी अगली वीडियो मुलाकात, तब तक के लिए दे इजाज़त।